अब हम देखते हैं रिवर्स करेक्टरिस्टिक ऑफ अ पीएन जंक्शन डायोड। मतलब जब आपका डायोड रिवर्स बायस में है तो वो कैसे रिस्पॉन्ड कर रहा है वो हम देखेंगे उसकी रिवर्स करेक्टरिस्टिक में। अब हम सर्किट डिज़ाइन करते हैं। ये हो गया डायोड। डायोड के क्रॉस हमने लगाया रिवर्स बायसिंग। तो यहाँ पर नेगेटिव टर्मिनल बैटरी का कनेक्ट किया पी रीजन से और पॉजिटिव कनेक्ट किया एन रीजन से। तो ये रिवर्स बायसिंग हो गई। अब हमने सीरीज़ में लगाया एक रेजिस्टेंस जो कि एक्सेसिव करंट को लिमिट करेगा। अब हमने डायोड के क्रॉस लगाया एक वोल्ट मीटर जो कि वोल्टेज मेज़र करेगा। फिर हमने लगाया यहाँ पर एक माइक्रो एमीटर जो कि सर्किट में जो करंट फ्लो हो रही है, माइक्रो एम्पेयर की करंट जो फ्लो हो रही है उसको मेज़र करने के लिए। तो ये हमने सर्किट डिज़ाइन कर लिया। अब इसके अकॉर्डिंग हम वी आई करेक्टरिस्टिक ड्रॉ करेंगे। ये एक वेरिएबल वोल्टेज है, इसकी वैल्यू आप चेंज कर सकते हो, मतलब वेरिएबल वोल्टेज सोर्स है। अब हम ड्रॉ करते हैं वी आई करेक्टरिस्टिक। मतलब यहाँ पर वोल्टेज रिवर्स वोल्टेज इंक्रीज़ करते जाएंगे और उसके कॉरस्पॉन्डिंग करंट मेज़र करते जाएंगे। अब जब हमारी वोल्टेज ज़ीरो है तो करंट भी ज़ीरो होगी। फिर जब हम वोल्टेज फर्दर इंक्रीज़ करेंगे तो करंट थोड़ी सी इंक्रीज़ होगी। फिर हम फिर से जब वोल्टेज बढ़ाएंगे तो एक सेम अमाउंट की करंट फ्लो होनी शुरू हो जाएगी। मतलब वोल्टेज बढ़ाते जाएंगे लेकिन करंट में ज़्यादा चेंजेस नहीं आएंगे, मतलब एक सेम लेवल की करंट फ्लो होने लग जाएगी। इस करंट को हम कहते हैं सैचुरेशन करंट। फिर एक पॉइंट आएगा जहाँ पर हमारी जब हम वोल्टेज इंक्रीज़ करेंगे उसके बाद करंट एक बहुत अमाउंट में इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएगी, मतलब एक लार्ज अमाउंट की करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगी एक वोल्टेज के बाद। उस वोल्टेज पे जिस वोल्टेज पे लार्ज अमाउंट की करंट फ्लो होना शुरू हो गई उस वोल्टेज को हम कहते हैं ब्रेकडाउन वोल्टेज। अब यहाँ पर हमारी कांस्टेंट करंट क्यों फ्लो हो रही है, क्योंकि ये करंट किसकी वजह से है, माइनॉरिटी चार्ज कैरियर की वजह से। और जो हमारे माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स हैं वो किस पे डिपेंड करते हैं, टेम्परेचर पे। अगर हमारा जो टेम्परेचर है लगभग कांस्टेंट है तो जो नंबर ऑफ़ माइनॉरिटी चार्ज कैरियर हैं वो भी लगभग कांस्टेंट ही होंगे। जब आपके पास कांस्टेंट चार्ज कैरियर्स हैं तो एक कांस्टेंट लेवल की करंट ही फ्लो होगी, इसलिए ये करंट यहाँ पर क्या है, कांस्टेंट है। तो इसे हमने कहा सैचुरेशन करंट। अब ब्रेकडाउन वोल्टेज को आप कैसे डिफाइन कर सकते हो, इफ़ रिवर्स बायस इज मेड टू हाई द करंट थ्रू द पी एन जंक्शन इंक्रीज एब्रप्टली। मतलब जब वोल्टेज बहुत लेवल तक बढ़ गई, बहुत हाई हो गई, तो क्या हुआ, करंट एकदम से इंक्रीज होने लग गई, एब्रप्टली बढ़ने लग गई। तो उस वोल्टेज को, द वोल्टेज एट विच दिस फिनोमेना अकर्स इज नोन एज ब्रेकडाउन वोल्टेज। तो इस वोल्टेज को हम कहते हैं ब्रेकडाउन वोल्टेज। अब इस ब्रेकडाउन वोल्टेज पे होता क्या है, जो क्रिस्टल स्ट्रक्चर है वो ब्रेक हो जाता है तो उससे लार्ज अमाउंट की करंट फ्लो होने लगती है। अब क्रिस्टल स्ट्रक्चर कैसे ब्रेक होता है, ये हमारा पीएन जंक्शन है, इसके क्रॉस हमने लगाई वोल्टेज, मतलब ये किस में है, रिवर्स बायस में है। अब जब हम वोल्टेज इंक्रीज़ करेंगे तो एक पर्टिकुलर लेवल पे वोल्टेज जैसे हमारी बहुत हाई हो गई तो उस पर क्या होगा, हमारी डिप्लीशन रीजन जो होगा वो बढ़ जाएगा बहुत। जब डिप्लीशन रीजन बढ़ गया तो मतलब यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है हमारा वो भी बढ़ गया, बहुत हाई इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया। अब हमारे पास जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स हैं, जैसे पी में है हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स और एन में होते हैं होल्स, तो जब ये माइनॉरिटी चार्ज कैरियर इस फील्ड के इफ़ेक्ट में आएंगे तो उनकी काइनेटिक एनर्जी बहुत बढ़ जाएगी। जब उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी तब वो एक्सेलरेट होना शुरू होंगे। अब ये है जैसे हमारा सेमीकंडक्टर क्रिस्टल है, ठीक है, तो ये है हमारे पास माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स। अब क्या हुआ, जब हमारे पास वोल्टेज इंक्रीज़ हुई, बहुत हाई लेवल की वोल्टेज हो गई, तो उससे क्या हुआ, इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ गया, बहुत ज़्यादा हाई इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया। तो इस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से जो ये हमारे पास माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स हैं इनकी काइनेटिक एनर्जी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो ये क्या करेंगे, हिट करेंगे दूसरे इलेक्ट्रॉन्स को जो कि कोवलेंट बॉन्डिंग में है, अभी बॉन्ड पर आए हुए हैं। तो क्या होगा, इन इलेक्ट्रॉन्स को जब ये हिट करेंगे तो ये अपना बॉन्ड ब्रेक करके फ्री हो जाएंगे। जैसे ही इलेक्ट्रॉन फ्री हुआ तो यहाँ पर एक होल क्रिएट हो जाएगा, तो एक इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हो जाएगा। तो फिर फर्दर जो इलेक्ट्रॉन जनरेट हुए ये इस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से फिर से एक्सेलरेट होंगे और दूसरे इलेक्ट्रॉन्स को के बॉन्ड्स तोड़ेंगे, ठीक है। तो जब दूसरे इलेक्ट्रॉन्स के बॉन्ड्स तोड़ेंगे तो ये इलेक्ट्रॉन भी फ्री हो जाएंगे, तो इससे क्या होगा, एक और इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हो जाएगा। फिर जो यहाँ से ब्रेक हुआ ये वाला इलेक्ट्रॉन ये भी फ्री हुआ और एक इलेक्ट्रॉन होल पेयर यहाँ भी जनरेट हो गया। फिर फर्दर ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये इस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से फिर से एक्सेलरेट होकर दूसरे इलेक्ट्रॉन्स के बॉन्ड तोड़ेंगे। तो होगा क्या, बहुत सारे
चार्ज कैरियर्स जनरेट हो जाएंगे। जब बहुत सारे चार्ज कैरियर्स जनरेट हो जाएंगे तो एक लार्ज अमाउंट की करंट फ्लो होनी शुरू हो जाएगी। इस इफ़ेक्ट को हम कहते हैं एवलांच इफ़ेक्ट। मतलब हाई इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से एक लार्ज नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स जनरेट हो गए, तो इसे हम कहते हैं एवलांच ब्रेकडाउन। मतलब क्रिस्टल स्ट्रक्चर ब्रेक हो गया। अब एवलांच ब्रेकडाउन से क्या हुआ, जंक्शन के अराउंड लार्ज नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स जनरेट हो गए और एक लार्ज अमाउंट की करंट फ्लो होने लगी। मतलब एक पर्टिकुलर वोल्टेज पे जब वोल्टेज हमारी बहुत हाई हो गई, उसकी वजह से क्या हुआ, जंक्शन का ब्रेकडाउन हुआ और एक लार्ज अमाउंट की करंट फ्लो होने लगी। उस वोल्टेज को हम कहते हैं ब्रेकडाउन वोल्टेज। तो ये थी रिवर्स कैरेक्टरिस्टिक ऑफ पीएन जंक्शन डायोड। तो क्या हुआ कि जब वोल्टेज हमने इंक्रीज़ करी तो करंट बढ़ने लगा, एक कांस्टेंट लेवल की करंट फ्लो होने लगी जो होती है हमारी सैचुरेशन करंट। फिर एक पॉइंट आया जब वोल्टेज बहुत हाई हो गई तो उस पर करंट एकदम से बहुत ज़्यादा बढ़ने लग गई। उस वोल्टेज को हमने कहा ब्रेकडाउन वोल्टेज। तो ये थी रिवर्स कैरेक्टरिस्टिक ऑफ अ पीएन जंक्शन डायोड।